أقول وبالله التوفيق. الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وصلى الله على النبي المصطفى المختار وعلى آله وصحبه الأخيار، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللہ رب العزت کی توفیق سے آج ہم عمدۃ الاحکام کی شرح کے دوران پہنچے ہیں. کتاب الایمانی والنذور، کتاب الایمانی والنذور، اور اس میں حدیث نمبر ہم 351 پڑھیں گے انشاءاللہ. پہلے ہم کتاب کے عنوان کو سمجھ لیتے ہیں، کتاب الایمان. اللہ اکبر. ایمان جمع ہے یمین کی، اور نذور جمع ہے نظر کی. ایمان جمع ہے یمین کی، اور نذور جمع ہے نظر کی. تو دونوں موضوعات کو ایک ہی کتاب میں جمع کر دیا گیا، اور یہ امام صاحب کا طریقہ کار ہے کہ بعض اوقات اگر موضوعات ملتے جلتے ہوں تو وہ دونوں موضوعات کو ایک ہی کتاب کے ضمن میں جمع کر دیتے ہیں. تو اب قسم اٹھانا یا نظر ماننا، یہ بالکل قریب قریب ہیں، جس کے ذریعے انسان پر کوئی کام کرنا لازم ہو جاتا ہے. مطلب وہ قسم اٹھا کر اپنے اوپر کوئی کام لازم کر لیتا ہے، یا نظر مان کر اپنے اوپر کوئی کام لازم کر لیتا ہے، تو اس اعتبار سے وہ عمل کے اعتبار سے یہ قریب قریب ہے. تو دونوں موضوعات کو ایک ہی کتاب، ایک ہی چیپٹر میں جمع کر دیا گیا. اب ایمان جمع ہے یمین کی، اور یمین کہتے ہیں دائیں ہاتھ کو. یہ جو رائٹ ہینڈ ہے اس کو عربی زبان میں یمین کہتے ہیں، لیفٹ ہینڈ کو عربی زبان میں یا شمال یا یسار کہتے ہیں، یسار. تو اب یمین، یعنی قسم کے لیے یمین کا لفظ کیوں استعمال کیا گیا؟ کیونکہ جب کوئی قسم اٹھاتا تھا تو گویا کہ وہ کسی کو کوئی، جس طرح ایک عہد و پیمان ہوتا ہے، اس طرح سے دائیں ہاتھ کے ساتھ اس عنوان کا، یعنی اس عنوان کو رکھا گیا. اور نذور نظر کی جمع ہے، تفصیل آگے آ رہی ہے انشاءاللہ کتاب الایمان کے اندر. باقاعدہ ایک آگے چیپٹر آ رہا ہے باب النذور، جس کے اندر ہم نظر کی احادیث کو پڑھیں گے. عن عبد الرحمن ابن سمرة رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عبد الرحمن بن سمرة کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا عبد الرحمن ابن سمرة، اے عبد الرحمن بن سمرة، لا تسأل الامارة، اے عبد الرحمن کبھی بھی امارت کا سوال نہ کرو. امارت سے مراد یعنی امیر بننا، لیڈر بننا، بڑا بننا، اس کا سوال نہ کرو. کیونکہ اگر تم امارت کا سوال کرو گے تو دو ہی صورتیں ہیں، فَإِنَّكَ إِنْ أُعْطِيتَهَا عَمْ مَسْأَلَةٍ وُكِلْتَ إِلَيْهَا، اگر تو آپ کو یہ امارت دے دی گئی سوال کرنے کے بعد، اگر آپ کے مطالبے پر آپ کو یہ امارت دے دی گئی تو پھر آپ اسی کے سپرد کر دیے جائیں گے، آپ اسی امارت کے سپرد کر دیے جائیں گے. پھر بس یہی ہے کہ آپ اسی امارت کے سپرد کر دیے جائیں گے. وہ جو اللہ کی طرف سے مدد ہے، اعانت ہے، برکت ہے، وہ آپ کو حاصل نہیں ہو سکے گی. وَإِنْ أُعْطِيتَهَا عَنْ غَيْرِ مَسْأَلَةٍ أُعِنْتَ عَلَيْهَا، اور اگر آپ کو یہ امارت دی گئی بغیر سوال کے، مطلب آپ نے مانگی نہیں، سوال نہیں کیا، اور آپ کو امیر بنا دیا گیا، امارت دے دی گئی، تو اعنت علیہا، پھر آپ کی اس پر مدد کی جائے گی، پھر آپ کی اس پر مدد کی جائے گی. وَإِذَا حَلَفْتَ عَلَى يَمِينٍ فَرَأَيْتَهَا غَيْرَهَا خَيْرًا مِنْهَا، اچھا یہ جو پہلا والا حدیث کا موضوع تھا نا، یا پہلا حصہ جو عمارت کے بارے میں تھا، یہ ہمارے موضوع سے متعلق نہیں تھا، جو ہمارا کتاب کا عنوان ہے اس سے متعلق نہیں تھا. لیکن بعض اوقات علماء کرام کا یہ طریقہ کار ہے کہ وہ
हदीस का सिर्फ वो हिस्सा जिक्र करते हैं जो चैप्टर से मुतालिक होता है, और बाज़ औक़ात पूरी हदीस फ़ायदे के लिए जिक्र कर देते हैं। तो इमाम साहब ने यहाँ पूरी हदीस जिक्र कर दी, अगरचे उसका पहला हिस्सा हमारे मौजू से मुतालिक नहीं है, वो इमारत के बारे में है। मौजू चल रहे हैं ईमान व नुदूर, कसम और नज़र का। तो इससे ये पता चला कि शरीयत इस्लामिया के अंदर ओहदा मांगना, तलब करना, उसकी हिर्स रखना दिल के अंदर, ये बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है, नापसंदीदा अमर है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि हजरत यूसुफ अलैहि सलाम ने भी तो अपने लिए ओहदा मांगा था, इजालनी आला खजाइनिल अर्द, मुझे वजीर मालियात, वजीर खजाना बना दीजिए। फिर खुद ही बताया नहीं हफीज, मैं हिफाजत करने वाला भी हूं, इल्म रखने वाला भी हूं। हाँ, तो ये एक अलग मसला है, ये इस्तिस्नाई सूरत है कि अगर एक इंसान ये देखता है कि इस ओहदे का या इस इमारत का हक अदा करने की सलाहियत मुझ में है, और जिसके पास ये ओहदा है वो इसका बिल्कुल भी हक अदा नहीं कर पा रहा, तो वो रिक्वेस्ट कर सकता है। तब भी शरीयत इस्लामी ये नहीं कहती कि आप ज़रा सा किसी से नाराज़ हो तो फौरन से प्रोटेस्ट शुरू कर दें, इत्तेजाज शुरू कर दें, ये कर दें, वो कर दें, नहीं। शरीयत इस्लामिया इस सूरत में भी ये कहती है कि अगर वो नाअहल भी है, उस ओहदे के काबिल नहीं भी है, तो फिर भी जो सरकर्दा लोग हैं, मजलिस शूरा है या जो सरकर्दा लोग हैं, आप उनसे कह सकते हैं। समझा कीजिए मसला। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को चूंकि उन्होंने उस ख्वाब की ताबीर भी कर ली थी और उन्हें अच्छी तरह से पता भी था कि आने वाले 7 साल तक ये होना है, फिर ये होना है, तो उन्होंने ये रिक्वेस्ट की थी ताकि इस पूरे मुल्क और इलाके के लोग कहीं कहत साली के अंदर ना चले जाएं। तो हाँ, इसी सूरत के अंदर बिल्कुल जायज़ है, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है। समझा गया जी? तो ये यहां पर इस मसले में फर्क करेंगे। अब हदीस का दूसरा हिस्सा देखिए, वह इदा हलफ ताला यमीन, ये हमारे मौजू से मुतालिक है, जो किताब का उन्वान है कि जब आप कोई कसम उठाएं, फराई ता गई रहा खैर मिनहा, अब वो जो मामला जिस पर आपने कसम उठाई है उसके अलावा दूसरे मामले में आपको खैर नजर आए, मिसाल के तौर पर आप कसम उठा ले कि मैं ये काम नहीं करूंगा, फिर आपको नजर आए कि नहीं, इस काम के करने में तो खैर है, या आपके मैं कसम उठाता हूं कि मैं ऐसा काम करूंगा, फिर आपको नजर आए कि दूसरे या ये काम नहीं करूंगा, फिर दूसरे काम के अंदर आपको खैर नजर आ जाए, तो आप क्या करें उसके अंदर? मतलब हम उर्दू जुबान में कह सकते हैं कि अगर इंसान को अपनी कसम तोड़नी पड़े, उसने कसम खाई थी, अब उसको कसम तोड़नी पड़ रही है, तो वो क्या करेगा? फकत फिर आन यमीनिका, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप अपनी कसम का कफारा दे दीजिए, कसम का कफारा दे दीजिए, वतिल्लदी हुआ खैर, और वो काम कीजिए जो बेहतर है, कसम का कफारा दे दीजिए और फिर वो काम कीजिए जो बेहतर है। अब इससे हमें क्या पता चला? इससे ये पता चला कि ये जरूरी नहीं कि अगर आपने कसम खा ली तो अब आप उस कसम से पीछे हट ही नहीं सकते, हट सकते हैं, कफारा दे दीजिए, कसम का कफारा दे दीजिए और अपनी बात से पीछे आप हट सकते हैं, या जिस काम की कसम खाई है अगर वो काम करना पड़ रहा है तो आप कसम का कफारा दे दीजिए और वो काम कर लीजिए। बाज इस्तिस्नाई सूरतें हैं कि वो काम अगर गैर शरीय है, उनकी तफसील आगे आ रही है इंशाल्लाह। हदीस नंबर 352 है उमदतुल अहकाम की, आन अबी मूसा रदियल्लाहु अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, हजरत अबू मूसा से मुराद हजरत अबू मूसा अल अशअरी होते हैं, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बारे में फरमा रहे हैं। देखिए हदीस नंबर 351 जो पिछली हदीस है अब्दुर्रहमान बिन समुरा की, उसमें और इसमें फ़र्क ये हो जाएगा कि 351 में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्दुर्रहमान को नसीहत कर रहे हैं कि आप अगर ऐसा करें आपके साथ ऐसा हो जाए, हदीस 352 में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बारे में बता रहे हैं, अपना तरीकाकार बता रहे हैं कसम के मौजू में। हजरत अबू मूसा कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नी वल्लाही इंशा अल्लाहु ला अहलिफु अला यमीनिन, मैं
बेशक मैं अल्लाह की कसम, इंशाअल्लाह मैं कोई भी कसम नहीं उठाता, फ़ारा गैरहा खैर मिनहा, फिर मैं दूसरे काम को देखता हूँ कि वो इससे बेहतर है, इल्ला अतैतुल्लज़ी हुवा खैर, तो मैं वो काम करता हूँ जिसमें बेहतरी है। अब एक इंसान कहता है कि नहीं ये तो मैं नहीं कर सकता, इसकी मैंने कसम उठाई है, नहीं, आप जिसमें आपको खैर दिखाई दे आप वो काम कीजिए, कसम की फिक्र ना कीजिए। क्यों? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वा तहल्लल तुहा, मैं कसम से हलाल हो जाता हूँ, कसम का कफारा दे देता हूँ, मैं अपनी कसम का कफारा दे देता हूँ और मैं वो काम करता हूँ जिस काम के अंदर मुझे खैर दिखाई देती है। बोले जिस काम के अंदर मुझे खैर दिखाई देती है। तो मतलब ये शरीयत की एक आसानी है कि कसम खाने के बावजूद भी इंसान अगर उस कसम के खिलाफ करता है तो फिर वो कफारा दे और वो कर सकता है। हदीस 353। इस हदीस का जो मौजू है वो है गैरुल्ला की कसम खाना, क्योंकि ज़माने जाहिलियत के अंदर जहाँ शिर्क होता था, कसम में चूँकि एक ताज़ीम का माना है, आप जब किसी की अल्लाह की आप कसम उठाते हैं अल्लाह की कसम, तो मतलब ये कि आप अल्लाह को गवाह बना रहे हैं, आपका ये ईमान है, अल्लाह सुन रहा है, देख रहा है, अल्लाह की अजमत है, अल्लाह की कसम उठा रहे हैं कोई काम करने या ना करने पर, ये जो अजमत है ये अल्लाह के अलावा किसी के लायक नहीं है। बोले कि अजमत अल्लाह के अलावा किसी के लायक नहीं है, इस वजह से गैरुल्लाह की कसम उठाना भी जायज नहीं। देखें ना, आज हम कितने आराम से ये बात कर देते हैं, बाद लोगों को ये कहा जाए ना कि देखें आप शिर्क मत कीजिए, तो वो ये कहते हैं कि देखिए शिर्क तो वो था जो मुशरिकीन मक्का बुतों की इबादत करते थे, या जो आज के ज़माने के अंदर जो गैर मुस्लिम बुतों की इबादत करते हैं, हिंदू वगैरह या दीगर लोग, तो बस शिर्क तो वो है, उसके अलावा जो मर्जी करते रहें कहते हैं ये तो शिर्क नहीं है। कब्र पे सजदा कर लें कहेंगे ये शिर्क नहीं है, गैरुल्लाह के नाम की नजरों ने आज दे दें ये शिर्क नहीं है। वो इसीलिए इल्ताफ हुसैन हाली ने कहा था ना, मगर वो कैसे है शेर, मेरे जहन से उसके अल्फाज नहीं करे, मुसलमानों पे कुशादा है राहें, इबादत करें शौक से जिसकी चाहें, इबादत करें शौक से जिसकी चाहें, मुसलमानों पर कुशादा राहें, एक मरतबा इस्लाम कबूल कर लिया जो मर्जी करते फिरे, नहीं है ऐसा नहीं। कसम, इससे ये पता चला कि कसम भी एक इबादत है, क्योंकि ये अल्लाह की ताज़ीम है, तो जब ये इबादत है तो फिर ये गैरुल्लाह के लिए जायज़ नहीं है। अन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु क़ाल, हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह यन्हाकुम अन तहलिफु बियाबाइकुम, बेशक अल्लाह तुम्हें मना करता है, अल्लाह के रसूल क्या फरमा रहे हैं, बेशक अल्लाह तुम्हें मना करता है कि तुम अपने बापों की कसम उठाओ, अपने अबाओ अजदाद की कसम उठाओ, अल्लाह तुम्हें मना करता है। सच बताइए कि आज उम्मत के अंदर ये बीमारी है या नहीं, माँ की कसम, औलाद की कसम, बीवी बच्चों की कसम, मुझे मेरे अहलो याल की कसम, ऐसा होता है या नहीं? नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाह तुम्हें मना करता है कि तुम अपने अबाओ अजदाद की कसम उठाओ। ये सही बुखारी के अल्फाज हैं, और मुस्लिम के अल्फाज क्या हैं, फमन कान हालिफन फलयहलिफ बिल्लाह औ लियस्मुत, जिसने कसम उठानी है या अल्लाह की कसम उठाए या खामोश रहे। मन कान हालिफन, जो कसम उठाने वाला है, फलयहलिफ बिल्लाह, वो अल्लाह की हल्फ उठाए, अल्लाह की कसम उठाए, औ लियस्मुत, या वो सुकूत इख्तियार करे, खामोश रहे, ना कसम उठाए। अल्लाह तो यहां पर अमर का लफ्ज आ गया, फल यहलिफ, फेल मुजारे से पहले ये जो लाम आया है ये लामे अमर है, फल यहलिफ, चाहिए कि वो अल्लाह का हल्फ उठाए, अल्लाह की कसम उठाए, या वो खामोश रहे। अब देखें सहाबाए किराम जो है ना, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस पर कैसे अमल किया करते थे, और ख़ास कर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु,
तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस पर, कुरान मजीद की आयात पर बड़ी बड़ी यानी बाकायदगी के साथ, मुस्तकिल मिजाजी के साथ अमल किया करते थे। एक रिवायत के अल्फाज हैं, काला उमर, हज़रत उमर कहते हैं, फवल्लाही अल्लाह की कसम है, मा हलफ्तु बिहा मुंदु समितु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यनहा अन्हा, अल्लाह की कसम मैंने कभी ऐसे कसम नहीं उठाई जब से मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना कि आप इससे मना कर रहे थे। कभी मैंने गैरुल्लाह की कसम उठाई ही नहीं। जाकिरन वला आसिरन, क्या मतलब जी? जाकिरन का मतलब है खुद जिक्र करते हुए, मतलब खुद से। आसिरन का मतलब है किसी का कलाम नकल करते हुए, ना तो मैंने खुद से उठाई है, ना अगर किसी ने उठाई तो मैंने आगे उसका कलाम नकल किया। आसिरन का मतलब नीचे बता रहे इमाम साहब, यानी हाकियन अन गैरी, हकायह की होते ना बयान करना, हिकायतन, इसी से है उर्दू की एक हिकायत है बयान, हाकियन अन गैरी, दूसरे से बयान करना कि अन्नहु हलफा बिहा, के उसने कसम उठाई है, ना खुद से उठाई है ना किसी की कभी गैरुल्ला कसम को आगे मैंने नकल किया है। समझ आ गई जी आपको? तो इस वजह से माओं की कस्में मत उठाइए, औलादों की कस्में ना उठाइए, अहलोयाल की कसम ना उठाइए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम ना उठाइए। हाँ, एक जो इस्तिस्ना है वो कुरान मजीद की कसम उठाई जा सकती है। एक तो हमारे मुआशरे में कुरान उठाते हैं ना, वो नहीं, कुरान की कसम। अगर कोई शख्स ये कहता है कि मैं कुरान की कसम उठाता हूँ तो ये जायज़ है। क्यों? क्योंकि कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है, ये अल्लाह की सिफ्त है, कुरान की कसम उठाई जा सकती है, लेकिन अल्लाह की मखलूकात में से किसी की कसम नहीं उठाई जा सकती। ठीक है जी, अल्लाह की सिफात की कसम उठाई जा सकती है, मुझे रहमान की कसम, रब काबा की कसम, काबा के रब की कसम, जैसे कि सहाबा किराम भी उठाए करते थे, व रब्बिल काबा, काबा के रब की कसम, वाओ कसम के माना में। यहां भी देखे ना, जो हजरत उमर ने कहा ना फवल्लाही, अरबी जुबान में तीन अल्फाज कसम का माना देते हैं, वाओ बा ता, वल्लाही बिल्लाही तल्लाही। या तो आप लफ्ज अल्लाह से पहले ये तीन हरूफ लेकर आ जाए, वल्लाही बिल्लाही तल्लाही, या फिर आप उकसिमु फेल लेकर आ जाए, जिस तरह आप उर्दू में कहते हैं मैं कसम उठाता हूं अल्लाह की। समझ आ गई जी आपको? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हदीस की तरफ चलते हैं। आपने कई मरतबा ये वाकया सुन रखा होगा, तफसीर इब्ने कसीर बाकी कुतब के अंदर ये वाकया आपने पढ़ा भी होगा। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये जो वाकया पेश आया था कि उन्होंने जो कसम खाई थी, तो चलें इस वाक़े के बारे में कुछ पढ़ते हैं। हदीस नंबर 354 है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है। काला कहते हैं, काला सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, एक मरतबा उन्होंने कहा, लअतूफन्नल लैलता अला सबईना इमरा, अलबत्ता मैं ज़रूर चक्कर लगाऊंगा आज की रात में 70 औरतों पर, उनकी अजवाज और रिवायात के मुताबिक कुछ उनकी लोंडियाँ वगैरह, उनकी अजवाज और कुछ उनकी लोंडियाँ वगैरह, मैं 70 औरतों के पास जाऊँगा, तालिदु कुल्लुम रातिन मिनहुन्ना गुलामन, उनमें से हर औरत एक बच्चे को जन्म देगी, युकातिलु फी सबीलिल्लाह, वो बच्चा जब जवान होगा तो वो अल्लाह की राह में जिहाद करेगा। फकील लहु, तो उनसे कहा गया, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा गया, कुल इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह कह दीजिए कि अगर अल्लाह ने चाहा तो ऐसा होगा। फलम यकुल, उन्होंने नहीं कहा, भूल गए या क्या वजह हो सकती है, उन्होंने नहीं कहा। फ अताफ बिहिन्न, अब उन्होंने
इन औरतों का चक्कर लगाया, इनके पास गए। फलम तलिद मिन हुन्ना इल्ला इमरातुन वाहिदतुन निस्फ इंसानी, उनमें से किसी औरत ने कुछ नहीं जना इल्ला इमरातुन वाहिदा मगर एक औरत के, और उसने भी क्या जना निस्फ इंसान। निस्फ इंसान जना क्या मतलब, निस्फ इंसान जना मतलब ये है कि उसने एक गैर मुकम्मल बच्चा जना। कौला हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लो क़ाला इंशाअल्लाह, अगर वो इंशाअल्लाह कह देते ना लम यहनथ तो फिर उनकी कसम टूटती ना, वो कान दरक़न लिहाजती ही, और वो अपनी ज़रूरत को भी पूरा करने वाले हो जाते, ज़रूरत भी पूरा हो जाती और उनकी कसम भी ना टूटती अगर वो इंशाअल्लाह कह देते। अब सवाल ही पैदा होता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से किसने ये कहा था कि इंशाअल्लाह कहो। ज़ाहिर बात है नबी और रसूल हैं तो अब कोई आम उम्मती या वो तो नहीं उठकर नबी और रसूल को कोई हुक्म दे सकता या उससे कुछ ऐसा काम कह सकते हैं। क़ील लहु कुल इंशाअल्लाह, कहा गया उससे कि कहो इंशाअल्लाह, यानी क़ाल लहुल मलक, फरिश्ते ने आकर उनसे ये कहा था कि इंशाअल्लाह कह दो, फरिश्ते ने आकर उनसे ये कहा था कि इंशाअल्लाह कह दो। इसी से बाज़ फ़ुक़हा ने यह मसला साबित किया ना कि अगर कोई इंसान कसम उठाता है वो कहता है अल्लाह की कसम मैं ये काम करूंगा और साथ कह देता है इंशाअल्लाह, साथ क्या कह देता है इंशाअल्लाह, मतलब अल्लाह की मशीयत के साथ उसे मुअल्लक कर देता है। अब इंशाअल्लाह एक ऐसी बात है ना, इसके कहने से अगर वो काम नहीं भी कर पाता ना तो वो उसे कसम का कफारा नहीं देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसने इंशाअल्लाह कहा था, यानी उस काम को अपने इरादे से उसने अल्लाह की मशीयत के साथ मुअल्लक कर दिया था, अल्लाह की मशीयत के साथ अटैच कर दिया था। समझ आ गई ना आपको? क्योंकि जो कसम होती है उसमें इंशाअल्लाह नहीं होता, अल्लाह की कसम है ये काम करूंगा, फिर अगर नहीं किया तो कफारा है। दूसरा शख्स कहता है अल्लाह की कसम है ये काम करूंगा इंशाअल्लाह, नहीं कर सका तो कफारा नहीं है। क्यों? क्योंकि अल्लाह की मशीयत के साथ उसने इसको जोड़ दिया था, अपने इरादे से अल्लाह की मशीयत के साथ उसने इसको जोड़ दिया था। मसला समझ आ गया ना आपको? अगली हदीस देखिए, हदीस नंबर 355। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है, काला कहते हैं काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन हलफ अला यमीन सबरिन يَقْتَطِعُ بِهَا مَالَ امْرِئٍ مُسْلِمٍ هُوَ فِيهَا فَاجِرٌ لَقِيَ اللَّهَ وَهُوَ عَلَيْهِ غَضْبَانٌ, जिसने कसम उठाई, और कौन सी कसम है जी? यहां पर कोई आम कसम नहीं है बल्कि ये कसम है यमीन सब्रिन। यमीन सब्र उस कसम को कहते हैं जिस कसम पर कोई फैसला होना होता है। बोलिए यमीन सबर किस कसम को कहते हैं? वो कसम जिस पर कोई फैसला होना होता है। अब उसने वो वाली कसम उठाई, उसके हक में फैसला हो गया, यक तकी बिहा माल अमरी मुस्लिमिन, उसके जरिए वो किसी मुसलमान का माल हथिया लेता है, हुआ फीहा फाजिरुन, हालांकि वो उसके अंदर फाजिर है, झूठी कसम उसने उठाई थी माल को हड़प करने के लिए, तो उसका अंजाम क्या होगा? झूठी कसम, जिसको अरबी जुबान में कहते हैं यमीन गमूस, यमीन गमूस झूठी कसम। लकी अल्लाह, वो अल्लाह से मिलेगा, वह अलैहि गज़बान, और अल्लाह उस पर गुस्से होगा। देखिए एक तो किस्म कसम की वो किस्म है, वो सूरत है जो हम पढ़ रहे हैं शुरू चैप्टर से, कि जिसका ताल्लुक मुस्तकबिल के साथ है, एक वो किस्म है जिसका ताल्लुक माजी या हाल के साथ है, कि दो अफराद हैं उनके दरमियान फैसला होना है, उनमें से एक झूठा है लेकिन माल को हथियाने के लिए कसम उठा लेता है, और दीगर हदीस के मुताबिक अगर माल फरोख्त करने के लिए कसम उठाई जाती है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से बरकत को उठा लिया जाता है। यहां पर यह है कि दो मुसलमान भाइयों के दरमियान फैसला था और एक ने क्या किया जी, उसने एक ने माल
हथियाने के लिए उसने झूठी कसम उठा ली कि अल्लाह की कसम ये माल मेरा है, या अल्लाह की कसम ये हिस्सा मेरा था, यह ऐसे था, हालांकि वो फाजिर है, वो झूठा है अपनी इस कसम में। जब वो अल्लाह से मिलेगा, लकी अल्लाह, जब वो शख्स अल्लाह से मिलेगा, वह अलैहि गज़बान, तो वो अल्लाह उस पर गुस्से होगा, शदीद गुस्से, गज़बान, अल्लाह गज़ब की हालत में होगा। व नज़लत, और ये जो आयत करीमा उतरी के इन्नल्लज़ीना यश्तरून बिअहदिल्लाहि व ईमानिहिम समनन क़लीला, बेशक जो लोग अल्लाह के अहद और अपनी कस्मों को कम दामों के अंदर बेच देते हैं, इसकी वईद है आगे। अल्लाहु अकबर। तो इसे यह पता चल गया कि कसम एक बड़ी अजमत वाली चीज है। इसको अगर कोई शख्स झूठी कसम उठाता है तो यह कबीरा गुनाह के जुमरे में आता है, कबीरा गुनाह के जुमरे। हर वो काम जिस पर अल्लाह का गजब है, अल्लाह का गुस्सा है, उस पर जहन्नम है, आग है, वो कबीरा गुनाह कहलाता है। कबीरा गुनाहों की पहचान में जो उलमाए किराम ने कायदा रखा कि अगर किसी काम पर अल्लाह का गज़ब हो तो वो कबीरा गुनाह है। इसी तरह दीगर भी कुछ चीज़ें हैं, आग है, वईद है, लानत है, वो सब कबीरा गुनाह है। यहाँ पर अल्लाह के गज़ब का तज़किरा है, तो ये कबीरा गुनाह है। झूठी कसम उठाना, गैरुल्लाह की कसम उठाना भी कबीरा गुनाह, और झूठी कसम उठाना भी कबीरा गुनाह। मज़ीद कसम को समझिए। अनिल अशअस इब्न कैस रज़ी अल्लाह अन्हु क़ाल, हज़रत अशअस बिन कैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, काना बैनी व बैन रजुलिन खुसूमतुन फी बिरिन, मेरे और एक शख्स के दरमियान एक कुएं के मामले में कोई झगड़ा था। फख्तसमना इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हम उस झगड़े को लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले गए। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शाहिदा का औ यमीनहु। अच्छा, यहां पर जो दावा करने वाले थे ना, वो थे हजरत अशअस। शरीयत का कायदा ये है, शरीयत का कायदा ये है कि जो दावा करने वाला है वो दलील पेश करेगा या गवाह पेश करेगा, और दूसरा शख्स उससे कसम का मुतालबा किया जाता है। और हदीस के अल्फाज हैं, अल यमीन व अल मुद्दई, दावा करने वाले पर कसम है, नहीं अल यमीन व अल मुद्दई, नहीं माजरत से, अस्तगफिरुल्लाह, हदीस के अल्फाज ऐसे नहीं है, मेरे जहन से वो दलील के अल्फाज निकले हैं कि अल बैनतु अल मुद्दई। अल्लाह हमसे दरगुजर फरमाए, सबकत लिसान से अल्फाज, अलबैनतु अलल मुद्दई, जो दावा करने वाला है उस पर दलील है, वल यमीन अला मन अनकरा, और अगर दूसरा शख्स इसके दावे का इनकार करता है तो फिर वो कसम उठाएगा। समझा कि ना हदीस की, दो शख्स अगर झगड़ा हो गया उनके दरमियान, तो देखिए उनमें से एक शख्स है जो कोई दावा कर रहा है, कह रहा है जी मेरा ये दावा है, ठीक है आपका ये दावा है तो दलील दीजिए, उस दलील में कोई चीज़ भी हो सकती है, लिखाई, मुआहिदा, गवाह भी हो सकते हैं, दावा करने वाले पर दलील है, और जो दूसरा है फरीक़े सानी, उस पर कसम का उठाना है, उससे दलील का मुतालबा नहीं किया जाएगा, उससे कसम का मुतालबा किया जाएगा। समझा कि ना आपको। तो अब इधर जो हज़रत अशअस बिन कैस थे ना, हज़रत अशअस बिन कैस, ये असल में मुद्दई थे, ये दावा करने वाले थे। बोले हज़रत अशअस बिन कैस कौन थे? मुद्दई, दावा करने वाले। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे क्या फरमाया, शाहिदा का औ यमीनहु, या तुम गवाह लेकर आओ या वो कसम उठाएगा। कुल तो मैंने कहा, हज़रत अशअस कहते हैं मैंने कहा, इदन यहलिफू वला युबाली, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तो कसम उठा लेगा, इसे तो कोई परवाह नहीं है, मतलब ये कि मेरे पास गवाह नहीं है, कोई दलील नहीं है, आप अगर आप इस पर मामला छोड़ेंगे तो ये तो फौरन कसम उठा लेगा, अगर कसम उठाकर इसको कुछ माल मिल रहा है कुएं के मामले में, इसके हक में फैसला हो रहा है, तो ये तो फौरन कसम उठा लेगा।
तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके पर यह हदीस बयान फरमाई जो अभी आपने हदीस नंबर 355 पढ़ी है। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन हलफ अला यमीनी सब्रिन, जिसने कोई ऐसी कसम उठाई जिस पर फैसला होना है, यक्ततियु बिहा माल अम्री मुस्लिमिन, जिसके जरिए वो किसी का माल हथिया लेता है, हुआ फीहा फाजिरुन, और वो अपनी इस कसम के अंदर फाजिर है, झूठा है, लकी अल्लाह वहु अलैहि गज़बान, तो वो अल्लाह से इस हाल में मिलेगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उस पर गजब ना हो। अच्छा, यहाँ पर पहले भी शायद एक मरतबा में ये बात इस दौरे के दरमियान बयान कर चुका हूँ, दोबारा कुछ लोग नए भी होते हैं और आपकी तज़कीर के लिए भी, कि देखें जो कुरान मजीद की आयात है उनका होता है शान नुज़ूल या सबब नुज़ूल, मतलब ये जो आयत करीम है ये इस वाकया ऐसे वाकया पेश आया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस आयत को नाजिल कर दिया, उसे हम क्या कहते हैं जी, शान नुज़ूल या सबब नुज़ूल। अहदीस में कुछ अहदीस ऐसी हैं जिनको जिनका होता है सबब वरूद, सबब वरूद कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये क्यों फरमाया। अब ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, जिसने झूठी कसम के ज़रिए दूसरे मुसलमान का माल हथिया लिया और वो अपनी कसम में झूठा था, वो अल्लाह से इस हाल में मिलेगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उस पर गज़बनाक होगा, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाया था कि हज़रत अशअस बिन कैस और एक शख्स के दरमियान झगड़ा हो गया था, जब उनकी बात आगे गई हज़रत अशअस ने ऐसे कहा, इस मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे फरमाया। समझा कि ने आपको वाकई की। तो ये शरीयत का कायदा है जी, दावा करने वाला दलील देगा, मतलब कभी आपको भी अल्लाह ये मौका अता करते हैं कि कोई दो शख्स अपना इख्तिलाफ लेकर आपके पास आ जाते हैं, तो उनमें से जो शख्स दावा कर रहा है वो दलील देगा, एक के पास दलील नहीं है फिर दूसरा भी, अगर बाज़ औक़ात तीसरा होता है ना कि दोनों शख्स ही दावा कर रहे होते हैं, तो फिर देखा जाएगा कि इन दोनों मुद्दईयान में से किसके पास दलील है, उस दलील की बुनियाद पर फैसला किया जाए। दलील के फिर आगे मुख्तलिफ सूरतें हैं, गवाह भी हो सकते हैं, लिखाई भी हो सकती है। जदीद दौर के अंदर जो CCTV फुटेज वगैरह है वो भी उसको 100% तो दलील नहीं तसव्वुर किया जाएगा, लेकिन उसको बतौर शवाहिद ज़रूर देखा जाएगा, फ्रेंजेंटिक जो उसकी रिपोर्ट वगैरह होती है उसको देखकर या काजी अच्छी तरह से हालातों वाकयात हर चीज़ का जायज़ा लेने के बाद अगर वो उसकी बुनियाद पर भी फैसला करते हैं तो उसको भी देखा जा सकता है, लेकिन उस पर मुकम्मल एतमाद करना ये दुरुस्त नहीं है फुकहा के कौल के मुताबिक। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि एक दिन एक वीडियो आती है, पता चलता है अगले दिन ये तो फेक है, बनाई गई है, दूसरे दिन फिर आती है, तीसरे दिन फिर कुछ उसके अपोजिट आ जाता है, तो इस वजह से ये कमज़ोर दलाइल है, तस्वीर वीडियो वगैरह ये कमज़ोर दलाइल है जिनमें रद्दोबदल धोखादही बहुत ज़्यादा हो सकती है, इस वजह से इस मुकम्मल एतमाद इस पर नहीं किया जा सकता। हदीस 357 की तरफ चलते हैं। हजरते साबित बिन अद्दहाक अल अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, अन्नहु बाया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहत शजरा, कि हजरत साबित बिन अद्दहाक ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत की दरख्त के नीचे, वन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौल, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाज़ुकात ने सहाबाई किराम की अहदीस को बयान करते हुए उनका तारुफ भी करवा दिया जाता है, कहा जाता है मिन अहली बदरिन, कि ये जो सहाबी है ना ये अहले बदर में से हैं, ये वो 313 सहाबा में से एक है, कहा जाता है बाज़ुकात कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तमाम गजवात में शरीक रहे, कभी कहा जाता है कि ये बैत रिजवान वाले सहाबा में से हैं, वो जो 1400 सहाबा जिन्होंने बैत की थी ये उनमें से है। अल्लाह व अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा, और ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन हलफ अला यमीनिन बिमिल्लतिन गैर अल इस्लाम काज़िबन मुतअम्मिदन फहुवा कमा कहा, जिसने, अच्छा भी हदीस के अंदर तीन मसले बयान हो रहे हैं, तीन मसले, पहला मसला ये बयान हो रहा है
कि जिसने कोई कसम उठाई भी मिल्लत इन गैर इस्लाम, इस्लाम के अलावा किसी और मिल्लत की, मतलब उसने ये कहा कि अल्लाह कसम मैं मुसलमान नहीं हूँ, या मैं फ़लां मिल्लत से हूँ, या मैं ईसाई हूँ, यहूदी हूँ, मैं हिंदू हूँ, जिसने कसम उठाई इस्लाम के अलावा किसी और मिल्लत पर, काज़िबन झूठ बोलते हुए, चाहे झूठी कसम क्यों ना हो, लेकिन मुतअम्मिदन जानबूझकर, फहुअ कमा काल, तो फिर वो वही है जो उसने कहा, बोले फिर वो वही है जो उसने कहा। अब यहां पर एक चीज का इस्तिस्ना है कि अगर कोई शख्स, बाज़ औक़ात इस्तिस्ना होते हैं ना कि कोई शख्स जो है वो उसको जान का ख़तरा लाहिक हो जाता है, तो शरीयत इस्लामिया ने यहाँ पर रुख्सत दी है, इल्ला मन इस्तुर्रा वक़ल्बुहु मुतमईनुन बिल ईमान, हाँ कोई ऐसा शख्स है जो मजबूर कर दिया जाए बेचारा, लेकिन उसका दिल ईमान पर मुतमईन है, कोई ऐसा शख्स जिसको मजबूर कर दिया गया लेकिन उसका दिल, मतलब ये कि अब या उसकी या किसी की जान को ख़तरा है या वो कलमा कुफर अपनी ज़ुबान से निकाले, तो ये एक इस्तिस्नाई सूरत है, कुरान मजीद के अंदर इसका इस्तिस्ना मौजूद है, ये उसकी बात नहीं हो रही। कोई शख्स है वो जानबूझकर झूठी कसम उठाकर ये कहते हैं कि वो इस्लाम नहीं है बल्कि फलां दीन से ताल्लुक रखते हैं, तो फिर वो उसी से ताल्लुक रखते हैं, कुफ्रिया बात है ये। वमन कतल नफ्सहु बिशैइन, दूसरा मसला इस हदीस में ये है कि जिसने अपने आप को कतल किया किसी चीज से, उज़्ज़िबा बिही यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन उसको उसी से अज़ाब दिया जाएगा। ये मसला बहुत अहम है, खासकर हमारे इस दौर के अंदर जब मईशत के अंदर, आप कह लीजिए गुजर बसर के अंदर कुछ मुश्किल आ गई है, माली मामलात के अंदर मुश्किल आ गई है, जॉब्स के मौके कम हैं, कई आपने इन दिनों के अंदर वाकयात सुने, इस साल दो साल के अंदर खसूसी तौर पर कि कितने लोग आपने ऐसा सुना होगा कि वो खुदकुशी की तरफ जा रहे हैं, क्या था जी मजबूर हो गए, बच्चे रो रहे हैं, खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, खुदकुशी कर ली, नहीं, नाउज़ बिल्ला, शरीयत कभी भी इस चीज़ की हौसला अफजाई नहीं फरमाती, जितनी मर्जी ही मजबूरी क्यों ना हो जाए। हाँ अगर कोई इंसान किसी परेशानी की इंतहा हो गई है, नहीं भी जिंदा रहना चाहता, तो फिर भी ये दुआ करने की इजाज़त है कि अल्लाहुम्मा अहयिनी इज़ा कानतिल हयातु खैरन ली, ए अल्लाह जब तक ये ज़िंदगी मेरे लिए बेहतर है मुझे जिंदा रखना, और ए अल्लाह जब ये ज़िंदगी मेरे लिए बेहतर ना हो तो मुझे फ़ौत कर देना, और ए अल्लाह मुझे अपनी तरफ उठाना बग़ैर इस हालत में कि मैं फितने में मुब्तला किया हूँ। लेकिन खुदकुशी किसी सूरत में जायज़ नहीं है, तो फरमाया जो अपने आप को किसी चीज़ से नुकसान देगा, मसलन अगर कोई डूब कर खुदकुशी कर लेता है, करंट के ज़रिए खुदकुशी कर लेता है, उज़्ज़िबा बिही यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन उसको उसी चीज़ से अज़ाब दिया जाएगा। अभी ये कोई ज़्यादा दूर की बात नहीं, मेरा ख्याल है कोई तीन या चार दिन कबल की बात है कि वालिद साहब हैं उनके घर के करीब एक शख्स ने खुदकुशी का इरादा किया, तो उसने बिजली वाले खंभे पर चढ़ा और चढ़कर उसने तारों को पकड़ा और वहीं पर, अब पता चला वो कोई मसाइल थे, कोई तंगदस्त था। शरीयत कभी भी ये नहीं कहती कि तंगदस्ती के अंदर आप किसी ऐसे हराम रास्ते की तरफ चले जाएं, कबीरा गुनाह की तरफ चले जाएं। इससे बेहतर ये जो दुनिया के अंदर आजमाइश या सख्त हालात गुजरे हैं ये बेहतर है। और याद रखिएगा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में भी तीन तीन दिन तक चूल्हा नहीं जलता था, कभी उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा फरमाती है कभी ऐसा नहीं हुआ कि तीन दिन तक लगातार चूल्हा जला, कोई मसला नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल जायदाद कमरे के अंदर दाखिल हो, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा, एक तकिया है, एक चटाई है, एक प्याला है, चंद चादरें हैं, पर्दा है लटकाने वाला, बस ये चीज़ें हैं, कुल माल दौलत ये है। क्योंकि असल में ना सोच बदल गई है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में या सहाबा इकराम के दौर के अंदर जो मतमा नज़र था ना वो दुनिया कभी भी नहीं था,
मतमय नज़र आखिरत था। तो दुनिया जैसी भी है बस गुजारनी है मुसाफिर की तरह। कुन फी दुनिया का अन्नका आबिरु सबीलिन, दुनिया में ऐसे हो जाइए जैसे आप कोई रास्ते से गुजरने वाले हैं। अब देखिए ना, सफ़र के दौरान कोई मुश्किल आ जाती है तो इंसान क्या वहीं उसी की परेशानी लेकर अपनी ज़िंदगी गुजार देते हैं? नहीं, वो कहते हैं सफ़र है, गुजर जाएगा, चलें हम आगे पहुंच जाएंगे, घर पहुंच जाएंगे, ठीक है, सुकून हो जाएगा। तो ये सोचा करें कोई परेशानी आ भी जाए तो बस आगे पहुंच जाएंगे, असल घर तो वो है, असल ठिकाना तो वो है उधर, ये तो हम गुजर रहे हैं। कोई आधा गुजर चुके हैं इस रास्ते में, ऐसे ही है जी, कोई इब्तिदा में है, कोई वसत में है, कोई इंतहा में है, गुजरना सब ने है। अल्लाह अकबर। और तीसरी चीज जो इस हदीस में बयान की गई वो ये है कि वलैसा अला रजुलिन नज़रुन फीमा ला यमलिक, और उस बंदे पर कोई नजर नहीं है जिसकी वो मलकियत नहीं रखता। बंदे पर कोई ऐसी नजर नहीं है जिसकी मिसाल के तौर पर एक शख्स ये नजर मान लेता है कि जी मैं 1 करोड़ रुपया अल्लाह के नाम में खर्च करने की नज़र मानता हूँ और उसकी जेब में 1,000 रुपया भी नहीं है। तो जिस चीज़ की वो मलकियत नहीं रखता, मतलब उसके इख्तियार में नहीं है, उसकी इस्तेतात में नहीं है, अगर उसने मान भी ली नज़र तो उस पर कोई नज़र नहीं है। नज़र तो उसकी होती है जिसका वो इख्तियार रखता है, इस्तेतात रखता है, कोई काम करना है, कुछ खर्च करना है या जो भी चीज़ है, नज़र वो उसकी है जिसकी वो ताकत इस्तेतात मलकियत रखता है। वह फिर रिवायतिन, और एक हदीस के अल्फाज ये हैं कि वह लअनुल मुमिनी का कत्ल ही, मुमिन को लअन तान करना ये उसको कत्ल करने की तरह। तो किसी को लअन तान करना इसको कोई मामूली चीज ना समझिए, लअन तान करना ऐसे ही है जैसे किसी को कत्ल कर देना। वह फिर रिवायतिन, और एक रिवायत ये है कि मनी दअवा कादिबा लियतकसरा बिहा लम यजीदुल्लाहु इल्ला किल्ला, जिसने कोई झूठा दावा किया जिसके जरिए वो अपने माल को और ज्यादा करेगा, कसरत करेगा, ताकि वो इस दावे के जरिए किसी का माल हथिया ले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दिया लम यजीदुल्लाहु इल्ला किल्ला, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको कम ही करेगा, उसको ज्यादा नहीं करेगा अल्लाह। जिसने कोई ऐसा झूठा दावा किया जिसके जरिए वो अपने हक में फैसला करवा ले, अपने माल में इजाफा करवा ले, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको किल्लत के अंदर ही इजाफा करेगा। ये मत समझे कि झूठ बोलकर माल ले लेने से उसके माल में इजाफा हो जाएगा। देखे ना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची बात किसी की हो सकती है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात, आप सादिक और अमीन, आप अल्लाह के रसूल, गोया कि एक फैसला फरमा दिया कि दावा करके माल हथिया लिया हालांकि वो उसका हक नहीं रखता, उसका माल कम ही होगा, वो ये ना समझे कि उसका माल ज्यादा हो जाएगा। अल्लाह अकबर। बाब उन नजर की तरफ आते हैं। हदीस नंबर 358 है, हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, काला कहते हैं कुल तो या रसूल अल्लाह, मैंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी कुंतु नज़रतु फिल जाहिलिया अन अअतकीफा लैलतन, कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने ये नज़र मानी थी ज़माने जाहिलियत में। क्या मतलब ज़माने जाहिलियत में? मतलब इस्लाम से कबल का ज़माना। मैंने उसमें ये नज़र मानी थी कि मैं 1 रात एतिकाफ़ बैठूंगा। वफ़ी रिवायतिन, और एक हदीस के अल्फाज ये हैं यौमन दिन, एक दिन मैं एतिकाफ़ बैठूंगा फिल मस्जिद हराम, मस्जिद हराम में। काला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फाऊफी बी नज़रिका, जाओ जाकर उमर अपनी नज़र को पूरा करो, उमर जाओ जाकर अपनी नज़र को पूरा करो। अल्लाह समझ आ गई ना आपको? तो ये हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है। तो इससे ये पता चला कि एक इंसान अगर कुफर की हालत में हो और वो कोई नज़र मान ले तो इस्लाम लाने से वो ये नहीं कि अब वो नज़र माफ़ हो गई है जो इस्लाम से पहले की थी। ए उमर, अगर इस्लाम से पहले भी नज़र मानी थी और अभी तक उसको पूरा नहीं किया, अब इस्लाम ले आए हो तो नज़र को पूरा करो, इल्ला ये कि वो नज़र गुमराही की, मासीयत की, बुराई की नज़र हो, फिर उसको पूरा नहीं किया जाएगा।
क्योंकि ज़माने जाहिलियत में तो गैर शरी काम भी होते थे, तो अगर एक इंसान ने किसी गैर शरी काम करने की नज़र मान ली, हत्ता के कसम के चैप्टर में भी ये टॉपिक के अगर किसी ने गैर शरी काम करने की कसम उठा ली, मिसाल के तौर पर कोई कहता है जी मैं कसम उठाता हूँ कि मैं इस शख्स से बात नहीं करूँगा, अपने भाई से बात नहीं करूँगा, तो ये गुनाह की कसम है, कफारा दीजिए और भाई से बात कीजिए, ये गुनाह की कसम है। क्योंकि कता ताल्लुकी की शरीयत कभी भी हौसला अफजाई नहीं फरमाती। अब एक शख्स ने नज़र मान ली गुनाह करने की कि मैं ये गुनाह करूँगा, तो नाउज़ बिल्ला उस नज़र को पूरा नहीं किया जाएगा। बाबू नज़र की दूसरी हदीस, अल्लाह अकबर, कुर्बान जाएं, हदीस नंबर 358 बाब की रिवायत है हज़रत उमर की, और हदीस नंबर 359 उनके बेटे अब्दुल्ला की रिवायत है। अल्लाह अकबर, अल्लाह से सब आप दुआ कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को ऐसी तौफीक अता करे, अपने बच्चों की ऐसी परवरिश के करें कि कभी दीन के मौजूआत में कभी कोई हवाला दिया जाए तो बाप बेटे का तज़किरा किया जाए, बाप बेटे उलमा हों। जिस तरह मस्जिद नबवी के अंदर ही दो मुदर्रिसीन हैं, एक शेख अब्दुल मोहसिन अल अब्बाद नबीना है, बहुत बड़े आलिम हैं, वो बाप हैं, ज़िंदा है, बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, इस वक्त भी मौजूद हैं, और उनके बेटे अब्दुल रज़ाक अल बदर, वो भी मस्जिद नबवी के मुदर्रिस हैं, बहुत बड़े आलिम हैं माशाल्लाह, दोनों बाप बेटे उलमा हैं माशाल्लाह, दोनों की कई किताबें हैं। देखिए ना, अल्लाह ऐसी औलाद अता करे, अल्लाह से ये दुआएं किया करें, अल्लाह औलाद को ऐसी नेकी की, तकवे की और दीन की खिदमत करने की तौफीक अता करे, आमीन या रब्बल आलमीन। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर की रवायत है, आनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हैं, अन्नहु नहा आनी नदरी, के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र से मना किया कि ये नज़र मत मानो, जिसने कोई नेकी का काम करना है, कोई खैर करनी है, ऐसे ही कर गुजरो, नज़र ना मानो। क्यों? वकाला, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इन्नहु ला याती बि खैर, ये मत समझो कि नज़र कोई खैर को लेकर आ जाएगी, वइन्नमा युस्तखरजु बिही मिनल बखील, नज़र का फ़ायदा तो ये होता है कि बखील इंसान जो नेकियां करने में बखील है या माल खर्च करने में बखील है, तो नज़र के ज़रिए से वो कोई नेकी कर जाता है या चले कोई माल वगैरह खर्च कर देता है, तो बखील इंसान से कुछ निकाल लिया जाता है नज़र के ज़रिए से, ये मत समझो कि नज़र कोई खैर को लेकर आती है, समझा किए जी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र से मना किया। हदीस नंबर 360 हज़रत उकबा बिन आमिर की रवायत, रदी अल्लाह ताला अन्हु काल, कहते हैं नज़रत उख्ती, मेरी बहन ने ये नज़र मानी कि अंतम शिया इला बैतिल्लाहिल हराम हाफिया, कि वो मस्जिद हराम की तरफ पैदल चल कर जाएगी या नंगे पांव चल कर जाएगी, फ़अमरतनी, फिर उसने मुझे ये हुक्म दिया कि अनस्तफ्ती अलहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि ज़रा मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर पूछूं कि नज़र तो ये मान ली है कि पूरा रास्ता पैदल ही चल कर जाऊँगी, पाँव में जूते वगैरह भी नहीं होंगे, तो अब मैं क्या करूँ। फ़काला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत उकबा फरमाते हैं फ़स्तफ़्तई तो हूँ, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, आपने फरमाया लितमशी वल तरकब, वो अल्लाह की बंदी चले भी और सवार भी हो। अब ये नहीं कि उसने नज़र मानी है चल कर जाएगी तो अब वो सवार नहीं होगी, सवार भी हो, अपने आप को क्यों मशक्क़त में डालती है, अगर अल्लाह ने सवारी वगैरह दी है तो रास्ते में चले भी और सवार भी हो। तो इससे ये पता चला कि एक इंसान ने नज़र मान ली, अब नज़र के साथ कुछ और भी करना चाहता है या जिसमें उसके लिए खैर है उसके दीन दुनिया की, तो वो नज़र में तब्दीली कर सकता है। असल नज़र ये है कि मस्जिद हराम में जाना, वो जाए ज़रूर बैतुल्लाहिल हराम में जाए, उमरे की नज़र है, जाए मस्जिद हराम में नमाज़ें पढ़ने की, एतकाफ़ करने की नज़र है तो जाए पढ़े, लेकिन ये जो कहा था कि पैदल चल कर जाएगी या नंगे पहुँच जाएगी, नहीं, उसे चाहिए पैदल भी चले और सवार भी हो, जैसे आम तौर पर सफर होता है। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जात थे, रदियल्लाहु अन्हुमा, अन्नहु काल, वो कहते हैं कि इस्तफ्ता सअद बिन उबादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी नदरी, सअद बिन उबादा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से
नजर के बारे में मसला दरियाफ्त किया। कान अला उम्मी, जो उनकी वालदा पर थी, तो वो फियत कबल अन तकदिया हो, जो कि फोत हो गई थी इससे पहले कि वो उस नजर को पूरा करती। मसला समझ आ गया। साद बिन उबादा की वालदा उम्मे साद, उन्होंने नजर मानी थी और नजर पूरा करने से पहले ही उनकी वफात हो गई। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, तो अल्लाह के रसूल صلى الله عليه وسلم फरमाया, فقضه عنها, तुम अब उसकी तरफ से नजर पूरी कर दो। ऐसा तुम अपनी वालदा की तरफ से नजर पूरी कर दो। तो इससे यह पता चला कि आप नजर मान भी सकते हैं, किसी को बता भी सकते हैं। जहर बात है, उनकी वालदा ने उनको बताया। और अगर कोई नजर किए पूरा किए बगैर फोत हो जाता है तो उसके वरसा उसकी तरफ से नजर पूरा कर सकते हैं। तो इससे ये पता चला कि आपको अगर पता चलता है कि आपकी वालदा ने, आपके वालिद ने ये नज़र मानी थी और पूरा नहीं कर सके, तो आप बहसियत औलाद, बहसियत वारिस, उनकी तरफ से वो नज़र पूरी कर दीजिए। हदीस नंबर 362। عن كعب بن مالك رضی اللہ عنہ قال, हज़रत कअब बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला उन्हें की रवायतें कहते हैं, कुल तो या रसूल अल्लाह, मैंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना मिन तौबती अन अनखलिया मिन माली सदकतन इल्लाही व रसूलिही। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक मेरे तौबा करने में से ये भी है कि मैंने ये नज़र मानी थी कि मैं अपना सारा का सारा माल अल्लाह की राह के अंदर सदका कर दूंगा। आपको पता है, एक वाकया पेश आया था। मिरारा बिन रबी है, काब बिन मालिक है और हिलाल बिन उमैया है। इन तीन सहाबा किराम का एक वाकया ये पेश आया था कि इन तीन सहाबा किराम वो जो गज़वा तबूक से ये पीछे रह गए थे, तो अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनकी तौबा को कबूल किया। सूरह तौबा का वजह तस्मिया भी इनकी तौबा की ही वजह से है। सूरह तौबा का नाम भी इन्हीं तीन सहाबा की तौबा की वजह से रखा गया। हमारे उस्ताद मोहतरम कहते थे, अगर इन तीनों का नाम याद करना है तो मक्का याद कर ले। मीम काफ हा मक्का, मीम से मिरारा बिन रबी, काफ से काब बिन मालिक और हा से हिलाल बिन उमैया, ये तीन सहाबा थे। وعلى الثلاثة الذين خلفوا, तो हज़रत काब ने यह नज़र मानी थी कि अल्लाह मेरी हमारी तौबा को कबूल कर ले, क्योंकि गज़वा तबूक बड़ा सख्त गज़वा था, तो बहुत से मुनाफिकीन भी बहाने बनाकर पीछे रह गए थे। ये तीन सहाबा किराम किसी बहाने, मतलब किसी नाउज़बिल्ला मुनाफ़क़त या निफाक की वजह से पीछे नहीं रहे थे, बल्कि ये अपनी कुछ सुस्ती की वजह से पीछे रह गए थे। कल जाएंगे, चलो परसों जाएंगे, सफर की तैयारी करते करते यहां तक के ताखीर होगी, नहीं जा सके। तो अल्लाह ने इन तीनों की तौबा को कबूल किया। तो ये कहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने तो ये नजर मानी थी कि अल्लाह मेरी तौबा को कबूल करे, तो मैं सारा माल अल्लाह की राह में सदका करूंगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमसिक अलैका बाद मालिका, ए काब, ठीक है नजर मान ली अगर सारा माल, तो फिर कुछ माल अपने पास बाकी भी रखो। फहुआ खैरुन लक, वो आपके लिए बेहतर है। तो इसे यह पता चला कि नज़र के अंदर तब्दीली की जा सकती है, जिस तरह की इसे पिछली हदीस से भी पता चला। बारकल्लाहु फीकुम। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तौफीक से हमने अपने इस सेशन को मुकम्मल किया। आने वाली क्लास में इंशाल्लाह हमारा जो चैप्टर शुरू हो रहा है वो है बाबुल कदा, कदा के अंदर इंशाल्लाह मुख्तलिफ तरह के फ़ैसले हैं। तो हम बाबुल कदा को अल्लाह की तौफीक से पढ़ेंगे इंशाल्लाहुल अज़ीज़।